no problem. Good morning, dear students. So we will continue with the discussion what we done yesterday. Yesterday we have studied about the torque acting on the rectangular coil, and we have seen that the value of torque is mb sin theta, or tau is equal to m cross b. So beta, now what will happen now? For this, after this, we have considered one instrument which is called as the moving coil galvanometer, and we have studied that rectangular coil rotating in the magnetic field or current through the rectangular coil, if it is placed in the magnetic field, what happens? You are getting the current through the coil, which is proportional to the deflection seen in the coil. So now we will concentrate on deflection of galvanometer. So theta is seen to be directly proportional to number of turns. Of coil, whatever the coil we will use in the moving coil galvanometer, my theta is seen to be proportional to the number of turns of the coil. Theta is proportional to the current through the coil. Also, theta is proportional to area of cross section. And theta is seen to be proportional to magnetic field, which external magnet. So combined, I can write theta is directly proportional to NBIA. The same time, theta is inversely proportional to K. So what is K? Here, K is called as the torsional constant for coil. Now what happens? Here, as if we have studied that coil may be of different type. The winding of coil may be of different type. Suppose this is some core, and my coil is wound like this. This is the core. I can wind the coil like this also. Sometimes there is this type of coil also. Oh, let me show you very clearly. Whatever instrument we are using for our experiments, our coil is like this. So somewhere the coil, how it will move, this is only for pivoted type galvanometer. Otherwise, generally we are having the structure, winding structure. Coil will be wound on some core, and then coil will get rotated. Now torsional constant means how much coil, how much degree deflection will the coil have for given current. So whatever the current I will supply, for that given supply of the current, how much degree of deflection my coil will give, that is a very important factor, and that is called as the torsional constant. Then what will happen is that
what will happen is that my theta will be equal to n b I a upon k. And now from this we can get the sensitivity. So first definition today we will discuss is the sensitivity of moving coil galvanometer. So beta, the sensitivity of moving coil galvanometer depends upon these factors. So what is mean by the sensitivity? Then sensitivity can be categorized into two types. One is called as current sensitivity and second is voltage sensitivity. So why we will require the current sensitivity? Whenever we will use the given galvanometer as a instrument for current, that is ammeter, that we will study later. So whenever we will be using our galvanometer as an ammeter, we will use the term current sensitivity. And when we have to see how the voltage, applied voltage is responsible for giving the deflection, that is a voltmeter, at that time we will see voltage sensitivity. But before studying that, we will be ready with the formula for both current sensitivity and voltage sensitivity. So first my current sensitivity will come like theta upon I. So deflection per unit current, how much current is passed through the coil and how much deflection it is giving, so it can be given as NBA upon K. So it is a measure of the deflection, it is the measure of the deflection per unit current through the coil of moving coil galvanometer. So it is the deflection per unit current, it is a measure of deflection per unit current for a given moving coil galvanometer. SI unit, what we can write for the SI unit? SI unit will be deflection. So for deflection SI unit will be divisions, or it can be written as divisions. So deflection will always be measured in the form of division. How many division the deflection is given? So suppose this is my scale, this is my zero, and the pointer is making this is zero. So suppose this is my zero. So starting from zero, 10, 20, 30, 5, 50, 25, 5, 10, 15, 20, 25, 30. So if I'll go from 0, 10, 20, 30, 0, 10, 20, 30. Then whatever I will get, whatever the deflection I will get, so this I can generalize. This is theta. So यहां से बेटा जितना एक दो तीन चार ऐसा 30 तक जितना आपका division किया है, जितना आपका डिवीजन किया है उसको बोलते हैं आपका डिफ्लेक्शन. तो इसी के लिए कभी कभी ऐसा हो सकता है एकदम छोटा वाला करंट है बहुत डिफ्लेक्शन मिल रहा है, इसको बोलते हैं द गैल्वेनोमीटर इज सेंसिटिव. सो इफ द गैल्वेनोमीटर इज गिविंग हायर डिफ्लेक्शन
for given small value of current, then it is said to be more sensitive. And if the galvanometer is giving less deflection for higher value of current, then it is said to be less sensitive. So that also we can write over here. So have you understood this? Okay. So we will start with that. Galvanometer is said to be more sensitive if it gives higher deflection for even a small current applied. So if the denominator is less and if the numerator is more, so for very small amount of current, still the galvanometer, if it is giving the higher deflection, then we can say that the galvanometer is said to be more sensitive. So it is giving higher deflection for even a smaller current applied. So this is important. Aapko note down karna padega. Secondly, galvanometer is said to be less sensitive if it gives smaller deflection even for higher value of applied current. It gives the smaller deflection even for higher value of applied current. So that was all about the sensitivity of galvanometer. So friends, actually what is there? Moving coil galvanometer, that was the topic. Actually, sometimes for you may have observed that for our A1 batch or for B1 batch, they have taken for current electricity and they have set the questions also. But as my opinion is concerned, we have to take the topic for here because it has the magnetic field and the magnetic effect of the current. So as a magnetic effect of the current, we are getting force applied on the coil, we are getting torque acting on the coil. So everything we are discussing here, so that's why we will be discussing the same in this topic. That's why I have taken this. Iske baad mein aapka aayega solenoid, toroid, to ek ek uska ek ek derivation hoga, solenoid, toroid एंड बाद में एम्पियर सर्किटल लॉ. तो आज के लिए हम पूरा देखेंगे गैल्वेनोमीटर के बारे में, जो हमने कल पढ़ा था उसका आगे वाला पार्ट. एंड आफ्टर डिस्कसिंग द गैल्वेनोमीटर, वी विल गो फॉर हाउ टू कन्वर्ट इनटू एमीटर एंड वोल्टमीटर. सो नाउ व्हाट वी ऑब्जर्व, करंट सेंसिटिविटी, व्हाट द फॉर्मूला वी गॉट, थीटा इज इक्वल टू एन बी आई ए अपॉन के. सो थीटा अपॉन आई विल बी एन बी ए अपॉन के. सो दैट विल बी द करंट सेंसिटिविटी. So it is the measure of the deflection per unit current through the coil of moving coil galvanometer. So iska bhi abhi hum SI unit padh lete hain. For this SI unit will be how many division per unit current. But while doing practical application, there is one term which is called as figure of merit. That is K. आप बोलते हैं ना उसका. तो while studying practically,
So for practical purposes, we use the term figure of merit. जो बोलते हैं इसको के, तो वो आता है अपना आई अपॉन थीटा। ये कितना आता है? आई अपॉन थीटा के टर्म में आता है, मतलब वो आता है एम्पियर पर डिवीजन। इट कम्स आउट टू बी एम्पियर पर डिवीजन। So for practical purpose, we will use figure of merit. It comes out to be ampere per division. For regular purposes, we are taking theta upon I, that to be your deflection per unit current. And then we will go for this. You have to keep in mind, this is only for practical purpose. Jyada time apne ko kabhi kabhi problem mein solving karne mein aata hai figure of merit. But ye practical aapka jab hoga, at that time we will be discussing in deep. इसका एक प्रैक्टिकल है आपको 12th क्लास में, फॉर 12th बोर्ड प्रैक्टिकल इज देयर, कैलकुलेटिंग द रेजिस्टेंस ऑफ द कैलकुलेटर एंड टू फाइंड इट्स फिगर ऑफ मेरिट। दैट फिगर ऑफ मेरिट इज दिस, उसका यूनिट कहते हैं एम्पियर पर डिवीजन आता है। ओके, सो नाउ दिस वाज ऑल अबाउट द कैलकुलेटर। नाउ वी विल स्टडी फर्दर हाउ वी कैन यूज द कैलकुलेटर as ammeter and as voltmeter. So conversion of galvanometer into ammeter and voltmeter. So this is the next article, conversion of galvanometer into ammeter and voltmeter. कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इंटू एमीटर एंड वोल्टमीटर। तो पहले फर्स्ट वी विल डिस्कस नंबर वन एमीटर। तो एमीटर व्हाट इट डू, यूज्ड टू मेजर current through the circuit. So what is the first importance of the ammeter? Used to measure current through the circuit. तो आप पूछोगे सर गैल्वेनोमीटर भी करंट मेजर करता है, तो एमीटर वाई इट इज यूज? सो बेटा वाइल वी आर मेजरिंग द करंट, सपोज आपको मैं एक बैटरी दिया और यहां पर एक रेजिस्टेंस दिया, बेटा बैटरी सपोज है 5 वोल्ट का, रेजिस्टेंस है 10 किलो ओम का और यहां से करंट जा रहा है, तो करंट कितना जाएगा बेटा? आई मिलेगा आपको V अपॉन R, 5 अपॉन 10,000, नहीं तो इसको 10 ओम बोलते हैं, 10 ओम बोलते हैं, मतलब 5 बाय 10 मतलब 1/2, 0.5 एम्पीयर। मिल गया? सपोज मेरे को अभी आई हैव टू मेजर द करंट, तो मैंने क्या किया, पहले आपको एक मालूम होना चाहिए, आपने टेंथ में भी पढ़ा होगा, एमीटर इज ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज, ये भी लिख के लेता हूं, ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज, सीरीज विद जो कुछ आपको मेजर करना है उसके सीरीज में उसको लगा दो, तो उसमें क्योंकि सीरीज में क्या होता है, करंट कॉन्स्टेंट रहता है, तो जिसमें इसमें जो करंट जाएगा द सेम करंट विल फ्लो थ्रू द एमिटर। दिस इज द बेसिक आइडिया बिहाइंड दैट। तो यहाँ पे अगर मैंने एमिटर रख दिया, कहाँ पे भी, यहाँ पे कहीं पे भी, यहाँ पे मैंने एमिटर, मतलब अगर मैंने गैल्वेनोमीटर रख दिया पहले, सपोज आपका गैल्वेनोमीटर, तो गैल्वेनोमीटर को क्या होता है, गैल्वेनोमीटर हैज इट्स ओन रेजिस्टेंस, तो ये कैसा बन जाएगा, यहाँ इसको कुछ तो रेजिस्टेंस होगा, सपोज ये इसका रेजिस्टेंस है 1 ओम,
तो क्या हुआ अभी, मेरा आर इक्विवेलेंट कितना हुआ, 11 ओम हुआ ना, 11 ओम। तो मैं करंट कितना जाएगा, अभी करंट तो मेरा 0.5 नहीं जाएगा, 5/11, सो इट इज 4, 11 फोर जा 44, 11 0.44 करंट मिल जाएगा। तो कितना कितना करंट लॉस हो जाएगा, 0.05, इतना करंट मेरा लॉस हो जाएगा। आर गेटिंग माय पॉइंट? सो इन ऑर्डर टू अवॉइड दिस लॉसेस, इंस्टेड ऑफ गैल्वेनोमीटर वी यूज एमीटर। आपको समझ में आया, तो ये आपको एक्सप्लेन करने के लिए बताया था। तो इफ आई विल डायरेक्टली यूज द गैल्वेनोमीटर इन द सर्किट, व्हाट हैपेंस, इट हैज अ हायर रेजिस्टेंस, एंड व्हेनेवर वी आर यूजिंग मेजरिंग द करंट वी शुड कनेक्ट इट इनटू सीरीज। अगर सीरीज में लगा दे तो उसका रेजिस्टेंस, जो गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस है, दैट विल बी गेट added into the circuit, and if it will get added into the circuit, then the total resistance of the circuit will increase, and if the total resistance of the circuit is increasing, then my current will go on decreasing. That is why instead of using galvanometer, we convert it into the ammeter. So ammeter is always connected in series. Isme do aata hai, ek aata hai ideal ammeter, ek aata hai practical. So ideal ideal ammeter has zero internal resistance, तो मतलब उसका कुछ impact नहीं पड़ता है। Ideal ammeter has zero internal resistance, but it is not practically possible, because practically it is not feasible to discover like this, to produce ammeter which is having zero internal resistance. कौन सा भी instrument ले लो, उसको थोड़ा तो खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, सो दैट इज नॉट पॉसिबल प्रैक्टिकली। सो व्हाट वी डू प्रैक्टिकल, सो प्रैक्टिकली एमिटर हैज वेरी लो, होता है लेकिन कैसे होता है, वेरी लो इंटरनल रेजिस्टेंस। तो ये तीन चीजें, चार चीजें आपको नोट डाउन करना। सो फर्स्ट गेट इट नोटेड डाउन दिस फोर थिंग, एमिटर फील्ड टेक, इट इज यूज टू मेजर द करंट थ्रू द सर्किट, इट इज यूज टू मेजर करंट थ्रू द सर्किट। नंबर टू, ऑलवेज कनेक्टेड इन सीरीज। नंबर थ्री, आइडियली इट हैज अ जीरो इंटरनल रेजिस्टेंस, प्रैक्टिकली इट हैज वेरी लो इंटरनल रेजिस्टेंस। ये चीज आपको नोट डाउन करना पड़ेगा, सो प्लीज गेट इट नोट डाउन, पॉज द वीडियो एंड नोट इट डाउन। हो गया, अभी लिखते हैं आपका वोल्टमीटर। वोल्टमीटर में क्या है, इट इज यूज टू मेजर वोल्टेज अक्रॉस द गिवन कॉम्पोनेंट, अक्रॉस द लोड बोलते हैं। लोड मतलब जो आपने वॉट एवर वी हैव कनेक्टेड, वी हैव कनेक्टेड से बल्ब, वी हैव कनेक्टेड से रेजिस्टर, वॉट एवर इट इज दैट, अक्रॉस दैट वॉट एवर इज द पोटेंशियल ड्रॉप, दैट इज वोल्टेज, दैट वी कैन मेजर यूजिंग द वोल्टमीटर। ऑलवेज कनेक्टेड इन पैरेलल, कैसे कनेक्ट करते हैं उसको, ऑलवेज कनेक्टेड इन पैरेलल। बाद में आइडियल वोल्टमीटर हैज इनफाइनाइट रेजिस्टेंस। आइडियल, अगर आप आइडियल लेते हो उसका रेजिस्टेंस कितना पकड़ोगे, इनफाइनाइट इंटरनल रेजिस्टेंस। लेकिन प्रैक्टिकली इतना पॉसिबल नहीं है, इनफाइनाइट पॉसिबल नहीं है, लेकिन वेरी हाई कर सकते हैं ना। तो प्रैक्टिकली व्हाइल कंसीडरिंग द वोल्टमीटर, प्रैक्टिकली वी सेट दैट वेरी हाई इंटरनल रेजिस्टेंस। सो आइडियली इट हैज इनफाइनाइट, प्रैक्टिकली इट हैज वेरी हाई इंटरनल रेजिस्टेंस। सो दैट वॉज ऑल अबाउट वोल्टमीटर। So let me give you the idea once again.
Voltmeter, it is used to measure the voltage across the circuit, across the load, is always connected in parallel. For ideal voltmeter, it has infinite internal resistance. Practically, for practical voltmeter, it has very high internal resistance. Are you getting my point? Okay. So, इसको note down करो. इसके बाद हम सीख लेते हैं. इसके बाद हम सीखेंगे. क्या सीखेंगे? Actual conversion of galvanometer into ammeter and voltmeter. इसको note down करो. Okay. So, first we'll start with conversion of galvanometer into ammeter. Conversion of galvanometer into ammeter. So practically what we should have? Practically we should have the ammeter having very low internal resistance. तो galvanometer को कितना resistance होता है? खुद का resistance G होता है. G पकड़ते उसको. तो उसके across, उसके shunt में कोई एक रेजिस्टेंस लगा दे. एक ठीक से देख लो अभी. सपोज ये मेरा गैल्वेनोमीटर है. इसको मेरे को आई हैव टू कन्वर्ट दिस इनटू ओके. इसको बोलते हैं मेरा गैल्वेनोमीटर. ठीक है, इसको डायरेक्ट बोलते हैं. ठीक है, आरजी बोलते हैं इसको. ठीक है, इसको जी बोलते हैं. इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना है? आरजी बोलते हैं. तो इसको मेरे को एमीटर में कन्वर्ट करना है. तो इसका रेजिस्टेंस क्या करना पड़ेगा? घटाना पड़ेगा. जब ये सपोज आपका 10 ओम है, इसको कम करके मेरे को 5 ओम करना है. तो क्या मैं इसके सीरीज में लगाऊं? सीरीज में लगाया तो इट विल गेट इंक्रीज. सो देयर इज नो नेसेसिटी. अगर मैं इसको 10 ओम का फिर से पैरेलल में लगाऊं तो ये बन गया 10 पैरेलल 10. कितना आता है? 10/2, दैट इज 5 ओम आ गया. तो मतलब इन ऑर्डर टू डिक्रीज दिस रेजिस्टेंस व्हाट आई हैव टू डू? I have to apply very sorry, I have to apply shunt. So I will apply one shunt. इसको बोलते हैं S. तो RG क्या बन गया आपका? RG internal resistance. Sorry, of galvanometer. S क्या बन गया? शंट रेजिस्टेंस. अभी इसको मिला के माय गैल्वेनोमीटर प्लस कनेक्टेड शंट इन पैरेलल, इसको हम बोल सकते हैं मेरा एमीटर. इसको क्या बोल सकते हैं हम? एमीटर. तो ये शंट कितना चाहिए? दैट ऑल्सो वी हैव टू फाइंड. नाउ वी विल राइट फाइंडिंग वैल्यू ऑफ एस. फाइंडिंग वैल्यू ऑफ एस. तो क्या करते हैं? सपोज इसमें से करंट जा रहा है आई. अभी किरचॉफ रूल अप्लाई करो. यहां से थोड़ा करंट इधर जाएगा और थोड़ा करंट इधर जाएगा. तो इसको मैंने अगर बोला आई जी, तो ये कितना बन जाएगा? आई माइनस आई जी. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ये बन जाएगा आई, ये बन जाएगा आई जी, आई माइनस आई जी. एंड दिस बोथ आर इन पैरेलल. आर जी एंड एस, दे आर इन पैरेलल. तो जो कुछ वी रहेगा दैट विल बी कांस्टेंट. सो नंबर वन, टोटल करंट विल बी आई जी प्लस आई माइनस आई जी. तो ये माइनस प्लस ये पूरा आपका मिल जाएगा. सो मैं क्या बोल सकता हूं? करंट थ्रू, ये लिखने का जरूरत नहीं, डायरेक्टली हम कर देते हैं उसको. करंट थ्रू द रेजिस्टेंस इज आर जी एंड करंट थ्रू शंट इज आई माइनस आई जी. अभी ये जो वी रहेगा तो क्या हम लिख सकते हैं?
potential across RG will be equal to potential across S. तो जितना potential across RG मिल रहा है, the same potential will be across S. So whatever RG, while calculating the potential across RG, you apply the Ohm's law. According to the Ohm's law, potential will be IG into RG. So can I write IG into RG is equal to I minus IG into S. IG into RG is equal to I minus IG into S. So can I write the value of S as IG into RG upon I minus IG. So what we can do here, that S will be equal to IG into RG upon I minus IG. So simply S will be IG upon I minus IG into RG. So this becomes the value of shunt required to convert our galvanometer into ammeter. This is the required value of shunt. Value of shunt required to convert the galvanometer into ammeter. So this was the thing. So in this way we can convert our given galvanometer into ammeter. So let me again take the overview. Ammeter is a device which measures the current. Ideal ammeter has zero internal resistance. Practically it is not possible to make the zero internal resistance. So practical ammeter has very low internal resistance. So if we have to convert our galvanometer into ammeter, then we have to apply some shunt resistance in order to decrease the resistance of the galvanometer. So how much will be the value of shunt required, that we will calculate now. I have connected the shunt. So now applied current is I. Now that current will get distributed in two branches. IG, that will be the current flowing through the galvanometer. I minus IG will be the remaining current flowing through the shunt. But as they are connected in parallel, the potential across galvanometer as well as the potential across S will be same. So potential across RG will be equal to potential across S. So what is the potential across RG? It will be IG into RG. And what is the potential across S? That will be I minus IG into S. And from that discussion, we can get my S to be IG upon I minus IG into RG. Sometimes in some books, aapko milega, aise milega. For some books, aapko aise milega. S is equal to IG upon I minus IG into G. S is equal to IG upon I minus IG into G. Okay. So that will come out to be the G will be the resistance of the galvanometer. G will be the resistance of the galvanometer. And here RG. So both are same. Formula is not different. And it is not also difficult. So aap ye note down karke rakho. Ye formula aur ye aapka diagram. So that was about converting galvanometer into ammeter. Now we'll go for converting galvanometer into voltmeter. So now we will study conversion of galvanometer into voltmeter. So suppose I have given the galvanometer, I have provided with galvanometer again. Uska khud ka resistance kitna hai? Main bola RG. Now, once again we will go for the story.
What is the story? The resistance of ideal voltmeter must be infinite. कितना होना चाहिए? Resistance of ideal voltmeter must be infinite. इसका इधर क्या मीनिंग है? Practically the resistance cannot be infinite. तो अगर practically resistance infinite नहीं हो सकता है, तो आपको उसको उसका resistance बढ़ाने के लिए I will connect one resistance R in series with the capacitor. I will connect one resistance R in series with the capacitor. अभी ये बन गया मेरा voltmeter. ये भी क्या बन गया? Voltmeter बन गया. तो अभी कैसे करेंगे? अभी इसको करने के लिए सपोज एक करंट जा रहा है I. अभी तो ये दोनों सीरीज में है, तो सेम करंट फ्लो हो जाएगा. लेकिन लेकिन ये हो जाएगा से वोल्टेज V1 और ये हो जाएगा वोल्टेज V2. सो टोटल पोटेंशियल कितना बन जाएगा? सीरीज के लिए टोटल पोटेंशियल बन जाएगा V. बराबर. तो टोटल पोटेंशियल बन गया आपका V. सो व्हाट विल बी द फॉर्मूला बिकम? फॉर्मूला विल बिकम हाउ? V is equal to V1 plus V2. V is equal to V1 plus V2. मेरा V कितना है? I into R plus RG. नहीं तो इसका वैल्यू लिखने का जरूरत नहीं है. V मुझे चाहिए. I will write V. V1 कितना है? I into RG. V2 कितना है? I into R. समझ गए? V कितना है? I into RG plus I into R. तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं? I into R plus RG. R plus RG. So, I want value of R. So, I will write finding value of R. तो अगर आपका R का value find करना है, तो इस यहां से आप क्या करोगे? ये इक्वेशन से, फ्रॉम इक्वेशन 1 आप क्या लिखोगे? फ्रॉम इक्वेशन यू कैन राइट I इंटू R विल बी V माइनस I इंटू RG. व्हाट यू विल राइट? I इंटू R विल बी इक्वल टू V माइनस I इंटू RG. तो मेरा R कितना बन गया बेटा? मेरा R बन गया R विल बिकम V upon I minus I into RG upon I. तो I ने I को काटा. So R will become V upon I. और ये I है, ये गैल्वेनेटर के थ्रू जा रहा है, तो उसको मैं IG भी बोल सकता हूं. करंट थ्रू द गैल्वेनेटर माइनस RG. Sometimes you can write this to be V upon I minus G. इसको क्या बोलते हैं? G मतलब resistance of the galvanometer. So in this way we can find out value of series resistance required. So the summary of the discussion is, if we have to convert the given galvanometer into ammeter, we will connect a shunt S across the galvanometer. What is the value of shunt? I told you IG upon I minus IG into say G or RG बोल सकते हैं, इसको कुछ प्रॉब्लम नहीं. रेजिस्टेंस ऑफ द गैल्वेनेटर. एंड इफ वी वांट टू कन्वर्ट द गिवन गैल्वेनेटर इनटू वोल्टमीटर, देन यू हैव टू कन्वर्ट अ हायर वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस R इन सीरीज विद अवर गैल्वेनेटर. एंड दैट वैल्यू ऑफ R वी कैन गेट इट एज V upon I minus RG और G. इसको G भी बोल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं. तो RG बोल, यहां पे भी RG लिखो. आपने RG लिखा है तो RG. So in this way we can convert the given galvanometer into either ammeter or a voltmeter. So that was all about the section galvanometer, ammeter and voltmeter. So important points for problem solving is, आपको problem solving के लिए क्या क्या point ध्यान में रखना है ये note down करो. Important points for PS. PS के लिए क्या क्या पॉइंट जानना चाहिए? नंबर वन,
वो भी कॉइल गैल्वेनोमीटर, डिफ्लेक्शन। हाउ इट गेट्स, हाउ वी आर गेटिंग डिफ्लेक्शन, देन सेंसिटिविटी। सेकेंड एमिटर, हाउ टू कन्वर्ट, ये आपको मालूम होना चाहिए बाद में। रिक्वायर्ड शंट एस कितना आया, आई जी अपॉन आई माइनस आई जी इंटू आर जी। थर्ड वन वोल्ट मीटर, हाउ टू कन्वर्ट, देन रिक्वायर्ड रेजिस्टेंस आर इज इक्वल टू वी अपॉन आई माइनस आर जी। सो दीज आर द थ्री पॉइंट्स विच यू हैव टू कीप इन माइंड व्हाइल सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स रिगार्डिंग टू द कन्वर्जन ऑफ गिवन मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर इनटू आइदर एमीटर और वोल्टमीटर। नाउ विल गो फॉर नेक्स्ट पॉइंट एंड टुडे आई विल ओनली स्टार्ट विद दैट पॉइंट एंड टुमारो वी विल कंटिन्यू विद दैट पॉइंट। सो टुडे वी विल स्टार्ट विद द पॉइंट विच इज सोलेनॉइड। ओके, वी विल स्टार्ट विद द पॉइंट सोलेनॉइड। सो डियर स्टूडेंट्स, वी विल कंटिन्यू विद अवर लेक्चर अबाउट वी वर डिस्कसिंग जस्ट नाउ अबाउट द सोलेनॉइड। सो टुडे वी विल स्टार्ट विद समथिंग अबाउट द सोलेनॉइड। What is the solenoid? How we can find out the magnetic field? उसका डेरिवेशन हम कल देखेंगे, थोड़ा सा आपको दिखा के रखूँगा। पहले सोलेनॉइड क्या होता है वो देखते हैं। तो कल हम सोलेनॉइड, टोरॉइड ये पूरा करेंगे, एम्पियर सर्किट लॉ पूरा करेंगे। सो अप टिल दिस सैटरडे वी विल ट्राई टू कम्प्लीट यूर दिस टॉपिक एंड आई हैव टू टेक यूर प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑल्सो। सो प्लीज लिसन टू द लेक्चर केयरफुल। तो सोलेनॉइड बोले तो आपको टेंथ में सोलेनॉइड का बेसिक हुआ है। सो व्हाट इज अ सोलेनॉइड? सोलेनॉइड वी कैन कंसीडर अ कॉइल वाउंड ऑन अ नॉन कंडक्टिंग मटेरियल। कॉइल वाउंड ऑन नॉन कंडक्टिंग मटेरियल। ये मटेरियल आपका कौन सा भी हो सकता है। जस्ट आपने टेक लिया आपका वाइंडिंग वायर होता है फैन का, एवरीबडी नो दैट अबाउट वाइंडिंग वायर। तो वाइंडिंग वायर मैंने लिया और कौन सा भी एक नॉन कंडक्टिंग मटेरियल लिया और इसके ऊपर अभी मगर मैंने मेरा कॉइल को वाइंड कर दिया ऐसे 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 करके, तो वाइंडिंग बन जाता है। तो वैसे ही सोलेनॉइड इज द कॉइल वाउंड ऑन द नॉन कंडक्टिंग मटेरियल, ऐसे दिखेगा। तो ये एक वन टाइप इज दिस। अनदर टाइप मैं उसको ऐसे भी कर सकता हूं, ध्यान से देखिए। आज तो मैं आपको सोलेनॉइड एंड द मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू सोलेनॉइड उसका डायरेक्शन कैसे पता करते हैं ये बताऊंगा और कल उसको देख के उसका हम स्टडी करेंगे। स्टडी कैसे करेंगे मतलब हाउ वी कैन कैलकुलेट द मैग्नेटिक फील्ड, डायरेक्शन आज बताऊंगा। मैग्नीट्यूड जो कुछ होता है कैसे निकालते हैं, सिंपल है, उसका फॉर्मूला आता है वी नॉट एन आई, बस बाकी कुछ नहीं है। तो वो फॉर्मूला कैसे आता है, क्या होता है, दैट वी विल स्टडी आफ्टरवर्ड्स। वो डेरिवेशन भी आता है वो आपको बोर्ड के लिए भी। आज तो हम इतना काफ़ी है, क्या करने का अपन को, कुछ केस का स्टडी करने का। तो पहले मैं लेता हूँ एक सोलेनॉइड। तो ये एक टर्न है, ये कैसे दिखाते हैं इसको, दैट आई विल शो यू। Trying to find one wire, नहीं तो मैं इसको ही ले लेता हूँ अपना जो पर मिनट। आई एम थिंकिंग टू टेक वन पाइप ऑल्सो। पाइप है क्या अपने पास? हाँ, ये अपना पुराना वाला है।
तो बच्चों देखो, ये दो टाइप के टर्न है। आज का लेक्चर तो पूरा मतलब एक प्रैक्टिकली दिखाने वाला आपको, बाकी कुछ नहीं, लेकिन वो इम्पोर्टेंट है। अब ये जो सोलेनोइड है, आपको ऐसा अगर वाइंडिंग है, ऐसा वाइंडिंग चाहिए आपको, तो आपको कैसे करना पड़ेगा, देखो यू हैव टू गो लाइक दिस। ठीक से देखो बेटा, मैं ऐसे जा रहा हूं, ऐसे जाके ऐसे वाइंड कर, मतलब ये मैंने आपको टेंथ में भी पढ़ा है। मैंने मतलब बहुत सारे बच्चे को टेंथ में मैंने फिजिक्स लिया था, तो ये ऐसे लिया, ये लिया। लेट मी शो यू, आई विल कम क्लोज टू यू। ओके, ये इसको 8 मिनट कीप इट दिस वे। No, this you keep it this way. Fata. Wait for a while. Okay, fine. Oh. Speaker. See. दिस इज माई कॉइल, इस बाजू से देखा था, और ये टर्न मुझे लेना है ऐसे। तो सपोज दिस इज माई कॉइल, सपोज दिस इज माई कॉइल, सो आई विल टेक दिस कॉइल इन दिस वे एंड आई विल वाइंड इट लाइक दिस। सॉरी, गेटिंग माई पॉइंट, मैंने कैसे वाइंड किया देखो, फिर से देखो। आई हैव टेकन द कॉइल and I have wound it like this. तो ऐसे करके उसको वाइंड किया, तो एक टाइप का वाइंडिंग हुआ। तो यहां से कॉइल जाएगा, पीछे जाएगा, फिर से आगे आएगा। तो सपोज इफ आई विल टेक अ बिगर व्यू, ओके, ऑफ दैट, सो आई कैन एबल टू शो, सपोज वो जो पाइप है उसको मैंने अगर कट किया तो बेटा कैसे दिखेगा, देखो ना बेटा, आराम से देखो, ऐसे वायर जा रहा है, अंदर जाएगा और इधर से क्या हो जाएगा, वापस आएगा। तो इधर से वायर अंदर जाएगा, तो ये क्रॉस किया है, इसका मतलब है इट इज गोइंग इन, और यहां से बाहर आएगा। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो जो मेरा वायर अंदर जाएगा, यहां पे हो जाएगा आपका क्रॉस, पीछे से आएगा, यहां से बाहर आएगा, बाहर आके यहां पे बनेगा मेरा डॉट, यहां पे बन गया मेरा क्रॉस, बाहर आके फिर से जाएगा, उधर बनेगा क्रॉस, पीछे से आएगा, इधर से बाहर आएगा, इधर बनेगा डॉट। तो ऐसे करते करते, सो आई विल हैव द वाइंडिंग लाइक दिस। ये एक टाइप का हुआ। नाउ सेकंड टाइप ऑफ वाइंडिंग, सेकंड टाइप ऑफ वाइंडिंग विल बी अनदर वन। वो कैसे रहेगा? दैट विल बी ऑफ अनदर टाइप। तो एक एक करके हम दिखाते उसको। तो ये फर्स्ट टाइप का हुआ वाइंडिंग, ये ऐसे हुआ, दिख रहा है आपको। सेकंड टाइप विल बी, ये ऐसे ले लेंगे पीछे से और आगे घुमाएंगे इसको। सो इन सेकंड टाइप ऑफ वाइंडिंग बेटा, आई मे शो यू इन सेकंड टाइप ऑफ वाइंडिंग व्हाट वी विल डू। द सेम कॉइल वी विल टेक, and what we will do, we will take from back, we will take it from back and then we will try to wind it. So I am now winding it like, at first I was winding like this, now I am winding it like this. So if in this case, suppose I am standing here, to pehle kaise winding tha dekho beta, pehle mera winding tha aise, समझ गए? तो मेरे को यहां से कैसे दिखेगा, यहां से दिखते समय मेरे को ऐसे दिखेगा मेरे सामने, नहीं तो ऐसे करके दिखाता हूं, कैसे दिखेगा, उधर से करे ना, तो मेरे को ऐसे ऐसे दिखेगा। सो समथिंग फ्रॉम हियर इफ आई विल सी, देन आई विल गेट इट लाइक दैट। ओके, और इस वाइंडिंग को देखा तो मुझे दिखेगा ऐसा। तो
this type of binding I am going to do, I will get like this structure. So यहां से देखेंगे तो कैसे दिखेगा, something structure like this, यहां से आगे से देखेंगे, और इसके लिए some structure like this, क्योंकि मैं ऐसे जा रहा हूं, तो यहां से ऐसे दिखेगा structure, यहां से ऐसे दिखे. Are you getting my point? Okay. तो what is the actual case? So इसमें चार केस बन जाते हैं. कितना केस बन जाता है? चार केस. तो closely wound solenoid में case वन लिखता हूं. Case वन. Now in case वन, what I am doing? I am having my solenoid and I am winding it like this. Case टू में भी वही same winding will be same. ऐसा हो गया. केस थ्री में क्या करने वाले हैं बेटा? इन केस थ्री, इन केस थ्री आई विल बी वाइंडिंग इट लाइक दैट, एंड इन केस फोर ऑल्सो आई विल बी कंटिन्यू टू वाइंडिंग इट लाइक दैट. अभी क्या करेंगे, इस केस में करंट मेरा ऐसे जाएगा, तो ऐसे घूम के ऐसे हो, तो इधर पॉजिटिव बोलता हूं, इधर निगेटिव. ओके. और इस केस में मेरा करंट में उल्टा करूं, मैं यहां से आएगा यहां वापस चला जाएगा, तो यहां पे निगेटिव बोलता हूं, यहां पे पॉजिटिव. वैसे ही यहां पे पॉजिटिव बोलता हूं, यहां पे निगेटिव बोलता हूं, यहां से करंट जाएगा ऐसे, तो यहां तो निगेटिव बोलता हूं, यहां पे पॉजिटिव. तो बेटा क्या हो जाएगा, देखो केस वन ठीक से देखो, आराम से देखो. आई हैव वाउंड द कॉइल लाइक दिस, तो आगे से कैसे दिखेगा? अगर आगे से देख ले तो ये ऐसा दिखेगा, यहां से ऐसे वाउंड किया ना मैंने, ऐसे ऐसे किया, ऐसे और ऐसे, मतलब ये वाइंडिंग ऐसा है. तो अगर करंट यहां से जा रहा है तो यहां से ऊपर जा रहा है, तो आई विल बी गेटिंग फ्रॉम हियर करंट आई विल फाइंड टू बी इन एंटी क्लॉकवाइज. देखता हूं, दिखाता हूं आपको करके. ये मेरा कॉइल है और मैंने इसको ऐसे वाइंड किया है ना, तो ऐसे मतलब यहां से मेरे को ऐसे दिखेगा, करंट भी उसी डायरेक्शन में जा रहा है, तो सामने देखने के लिए मेरे को करंट कैसे दिख रहा है, एंटी क्लॉकवाइज. और इसमें क्या हो रहा है, होने वाला है करंट इसके विपरीत जा रहा है, उल्टा जा रहा है, मतलब मेरे को दिखेगा क्लॉकवाइज. तो यहां पे दिखेगा करंट क्लॉकवाइज. अब यहां पे क्या हो जाएगा, मेरा वाइंडिंग ही उल्टा है, माय वाइंडिंग इज डिफरेंट वन. कैसे है मेरा वाइंडिंग? मेरा वाइंडिंग है ऐसा, उल्टा लिया मैंने वाइंडिंग को. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? ऐसे गया, ऐसे पीछे से गया और मैं ऐसा किया उसको वाइंडिंग. तो अभी दिखने के लिए ऐसा मैंने चालू किया और ऐसा जा रहा, तो मेरा करंट भी कैसे जाएगा, ऐसे जाएगा. सो इफ माई करंट इज स्टार्टिंग फ्रॉम दिस नोड देन इट विल गो लाइक दिस, इट विल कम, सो आई विल अगेन गेट इट. तो मेरा पहले कैसे था, देखो फिर से देखो, पहले कैसे था, पहले कॉइल ऐसे था. आर यू एबल टू लुक? देखो पहले कॉइल कैसे था, मैंने ऐसे किया था, तो करंट भी वैसे ही जा रहा था ऐसे, तो मुझे करंट कैसे दिख रहा था, एंटी क्लॉकवाइज. अभी इस केस में मैंने मेरा वायर उल्टा किया है, मतलब वायर ऐसे किया मैंने, तो अभी करंट कैसे दिखेगा, यहां से चालू हो जाएगा और ऐसे दिखेगा. तो यहां अगर एंटी क्लॉकवाइज दिखता है देन इट विल बी लुकिंग हियर क्लॉकवाइज. सो इन दिस केस माय आई विल लुक टू बी क्लॉकवाइज. और यहां पे अगर क्लॉकवाइज दिख रहा है तो यहां पे आई एंटी क्लॉकवाइज. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज नोट इट डाउन, प्लीज नोट इट डाउन, वेरी इंपॉर्टेंट. कैसे है, क्या आएगा, अभी दिखाता हूं आपको. तो परसों मैंने आपको केसेस सिखाया है, आई हैव शोन यू द केसेस. केसेस कैसे आता है मैंने बताया आपको, आई हैव टोल्ड यू हियर करंट इज इन एंटी क्लॉकवाइज सेंस. अगर करंट आपका एंटी क्लॉकवाइज में है, इफ योर करंट इज इन एंटी क्लॉकवाइज सेंस, मतलब ऐसा
ब्लैक से या ब्लू से दिखा तो आपको अच्छा दिखेगा। तो अगर मेरा करंट एंटी क्लॉकवाइज सेंस में है तो मेरा मैग्नेटिक फील्ड कैसे रहेगा? देखिए, माय मैग्नेटिक फील्ड विल बी कमिंग आउट दिस वे, सो माय मैग्नेटिक फील्ड विल बी दिस, सो बी विल बी डॉट कमिंग आउट। तो यहां पे अगर मैंने देखा, यहां पे अगर मेरा एंटी क्लॉकवाइज दिख रहा है तो मेरा मैग्नेटिक फील्ड कहां जाएगा? मैग्नेटिक फील्ड निकलेगा यहां। तो मेरा मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे दिखाएंगे? यहां दिखाएंगे। सो दिस विल बिकम योर नॉर्थ, दिस विल बिकम योर साउथ। आर गेटिंग माय पॉइंट? ऑन द अदर हैंड, यहां पे मुझे दिख रहा है क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज का मतलब क्या है? क्लॉकवाइज इट मींस दैट माय मैग्नेटिक फील्ड विल बी पॉइंटिंग इन दैट वे, सो माय मैग्नेटिक फील्ड हियर इट विल बी नॉर्थ एंड हियर इट विल बी साउथ। एंड कंटिन्यू, आई कैन मेक इट एज अ मैग्नेट, सो सोलेनोइड कैन वर्क एज अ मैग्नेट दैट यू ऑल्सो। तो दिखाने के लिए मेरा यहाँ पे ऐसे मैग्नेट दिखेगा, यहाँ पे मेरा मैग्नेट ऐसे दिखेगा। ऑन कॉन्ट्रा, यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे तो करंट ऐसे जा रहा है, मतलब यहाँ से आके ऐसे, मतलब बाद में क्या हुआ? क्लॉकवाइज, यहाँ से आया, यहाँ से चला गया। और इस केस में उल्टा है, क्या है? यहाँ पॉजिटिव, यहाँ निगेटिव, मतलब यहाँ पे जा रहा है, मतलब यहाँ से आएगा और ऐसे जाएगा, यहाँ से आएगा ऐसे। तो यहाँ पे सेकंड केस में कैसा? एंटी क्लॉकवाइज। फर्स्ट में कैसा? आपकी सामने से करके दिखा रहा हूँ। फर्स्ट केस में कैसे? ऐसे है वाइंडिंग और करंट भी ऐसे जा रहा है, तो मेरा करंट ऐसे जा रहा है, मतलब करंट कहीं तो भी ऐसे जा रहा है, मतलब क्लॉकवाइज जा रहा है। यहाँ पे उल्टा है, उसके उल्टा, मतलब यहाँ से आएगा करंट और ऐसे जाएगा, तो ऐसे क्या होता है आपका? एंटी क्लॉकवाइज। तो अगर पहले वाला क्लॉकवाइज है ऐसा, तो मेरा मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पे जाएगा? अंदर, मतलब यहां से देखूंगा तो अंदर, मतलब कहां तक? वहां पे। सो हियर इफ इट इज नॉर्थ एंड साउथ, देन हियर इट विल बी साउथ एंड नॉर्थ, मतलब नॉर्थ इधर चलेगा मेरा और साउथ इधर आएगा। तो यहां पे क्लॉकवाइज, यहां पे कैसे दिखाएंगे? अगर आई मेरा क्लॉकवाइज है, इफ माय आई इज क्लॉकवाइज देन माय बी विल बी गोइंग इन, सो दिस विल बी माय बी गोइंग इन। ये हो गया सेकंड केस। और अभी थर्ड केस के लिए क्या करेंगे? थर्ड केस के लिए मैंने बताया आपको आई क्लॉकवाइज है, मतलब ये सेम हो जाएगा, बी विल बी गोइंग इन, तो ये दिखाएंगे ऐसे, ये मेरा आई बन गया, ये मेरा बी बन गया। यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज है, तो यहाँ पे बी आउट बन जाएगा, ये मेरा आई और ये बी, तो बी कितना बन जाएगा? बी ऐसा बन जाएगा। तो हमने कितना केस सीखा है? चार केस सीखा है हमने, और चारों केस में हमने क्या देखा है? हाँ, और यहाँ पे कैसे आएगा? यहाँ पे इसके उल्टा आ जाएगा, तो यहाँ पे नॉर्थ बन जाएगा, यहाँ पे साउथ बन जाएगा। सो इन दिस वे अ सोलेनोइड कैरिंग करंट आई कैन बी ट्रीटेड एज अ मैग्नेट, वी कैन ट्रीट द सोलेनोइड एज मैग्नेट। सो दैट वॉज अ वेरी सिंपल टेक्निक विद विच यू कैन कंसिडर यू आर गिवन सोलेनोइड एक्टिंग एज अ मैग्नेट। तो ये केस को आप नोट डाउन करो, पहले वाला, यहाँ पे क्या हुआ? आई क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, करके देखो, वीडियो को पॉज करो, एक एक जो मैंने बताया है उसको करके देखो, यू जस्ट ट्राई टू डू इट, तो आपको समझेगा। अगर कुछ डाउट है यू मे आस्क मी, देर इज नो प्रॉब्लम, यू मे आस्क मी। तो इसको करके देखो, हर एक चीज को करके देखो, जस्ट महसूस करो, यू जस्ट डू इट। डू इट मतलब एक कोई धागा ले लो, एक ऐसा पेन ले लो, पेन के ऊपर धागा बना के रखो, ऐसा पहले बनाओ, ऐसा तो देखेगा आपको। उल्टा, अभी उल्टा देखो, अभी धागा जो बना है उसमें दो करंट का डायरेक्शन देखो, तो आप एक आपको मिल जाएगा एंटी क्लॉकवाइज, पहले जगह आपको ऐसा, आपके सामने ऐसे दिखेगा। अगर एंटी क्लॉकवाइज तो मैग्नेटिक फील्ड आपके सामने होगा, अगर क्लॉकवाइज है तो मैग्नेटिक फील्ड उधर होगा। तो वही जो है, तो हम उसको एक कॉइल का पार्ट बना सकते हैं। सो वंस इट हैज बिकम अ पार्ट ऑफ द कॉइल, कॉइल मतलब सोलेनोइड, देन वी कैन कंसीडर टू फेसेस, फेसेस मींस फ्रॉम यहाँ पे देखा और वहां पे देखा। यहाँ पे देखा तो नॉर्थ आपके सामने आएगा, यहाँ इस केस में, तो उस टाइम आपने अगर उधर से देखा तो नॉर्थ आपके सामने जाएगा, यहाँ पे नॉर्थ आपके सामने आ रहा है, कमिंग आउट दिखेगा मैग्नेटिक फील्ड, वहां से देखेगा तो गोइंग इन दिखेगा।
तो यही मतलब दिस इज अ कंफ्यूजिंग वन, दिस इज अ कंफ्यूजिंग वन. तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स यू गेट कंफ्यूज हाउ टू फाइंड द डिरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. तो अगर आपने ये ध्यान में लिया है तो आपको कुछ दिक्कत नहीं आएगा. सो दिस 1, 2, 1, 2, 3, 4, दिस 4 केसेस आर वेरी इंपॉर्टेंट. तो मैंने आपको पहले ही बताया था आई क्लॉकवाइज. तो अभी देखो एक चीज ध्यान में रखो, आई सर्कल में और बी. तो अगर आई क्लॉकवाइज तो देखो ठीक से देखो, आई क्लॉकवाइज बी गोइंग इन, आपके आपके यहां से देखो आई क्लॉकवाइज, आई क्लॉकवाइज बी गोइंग इन, बन गया आई एंटी क्लॉकवाइज, आई एंटी क्लॉकवाइज तो बी कमिंग आउट, बस हो गया. मतलब स्ट्रेट कंडक्टर को अगर मैंने कॉइल में तब्दील किया, इफ आई कन्वर्ट द स्ट्रेट कंडक्टर इन द फॉर्म ऑफ कॉइल, तो क्या बन जाएगा, अगर मेरा आई क्लॉकवाइज है तो बी विल बी गोइंग इन, एंड इफ आई इज इन एंटी क्लॉकवाइज सेंस देन बी विल बी कमिंग आउट. दैट इज द थिंग. सो दैट वॉज ऑल अबाउट द सोलेनॉइड एंड हाउ वी आर गेटिंग द मैग्नेटिक फील्ड. सो you note it down carefully and pause the video and note it down this. So friends, next lecture we will go to perform something with the solenoid. Matlab how we can find out the magnetic field for the solenoid. उसके लिए हम क्या करेंगे वो बता के आज का लेक्चर में ओवर कर देता हूँ. ओके, सो सो वॉट वी विल लुक फॉर, सो वॉट वी विल डू, वी विल टेक अ पोर्शन ऑफ द सोलेनॉइड. सपोज एक नॉन कंडक्टिंग पाइप है, हाँ एक नॉन कंडक्टिंग पाइप है, दिस इज द नॉन कंडक्टिंग पाइप, एंड उसके ऊपर मैंने मेरा कॉइल ऐसे वाइंड किया. अभी आपको समझेगा मैंने क्या बोल रहा हूं. तो कॉइल कैसे वाइंड किया, यहां से और सपोज यहां से करंट जा रहा है तो यहां पे क्या हो जाएगा, अंदर जाए ना, तो यहां पे सब पोर्शन है यहां पे वो अंदर जा रहे हैं, अंदर अगर मैंने करंट ऐसे लिया तो, और यहां से क्या आ रहा है, बाहर आ रहा है, तो यहां पे मैं कमिंग आउट ले सकता हूं. सो दिस टोटल आई कैन कन्वर्ट इन द फॉर्म ऑफ पार्ट ऑफ द सोलेनॉइड हैविंग एन नंबर ऑफ टर्न्स. तो ये डायग्राम आपको अभी बना के दिखाता हूं, उसका डेरिवेशन कल देखेंगे. तो यहां पे अंदर गया, यहां से बाहर, मतलब ऐसे चला, तो यहां से मैं बोलूंगा क्रॉस, यहां से बोलूंगा डॉट. तो आपको समझ पा रहे हैं. सो उसको क्रॉस सेक्शन लिया, उस पाइप का क्रॉस सेक्शन लिया और यहां पे सेंटर निकाला, सेंटर मतलब बीच वाला, और यहां से अभी यहां से यहां तक सपोज उसका एन नंबर ऑफ टर्न है, कितना है एन नंबर ऑफ टर्न, ये सपोज डिस्टेंस है पूरा एल, तो उसमें मैं ले लूंगा यहां से ये बीच, बीचों बीच बोलूंगा ये एल बाय टू, एल बाय टू, तो यहां इसको बोलूंगा मैं ओ. तो यहां से x इतने डिस्टेंस पे मैं क्या करूंगा, एक कंपोनेंट ले लूंगा. तो वो कैसे दिखेगा, ऐसे आपका एक सेक्शन दिखेगा, जस्ट लाइक आप जिसको रिंग बोलते हैं ना, रिंग की जैसे दिखने लगेगा. जिसका विड्थ कितना होगा, इसका विड्थ होगा डी एक्स, जिसका विड्थ होगा डी एक्स, और उसको ऑपरेट करके यहां से यहां तक. तो रिंग आपको मालूम है, रिंग के लिए आप करते हो ना ये ऐसा वो मैग्नेटिक फील्ड वगैरह निकालते हो, और फॉर्मूला क्या यूज करते हो आप, यू आर यूजिंग द फॉर्मूला डी बी इज इक्वल टू म्यू नॉट आई आर स्क्वेयर अपॉन टू आर स्क्वेयर प्लस एक्स स्क्वेयर ब्रैकेट रेस टू 3/2. आर यू गेटिंग माय पॉइंट, ये सेम फॉर्मूला यूज करके और इसके बाद इसको इंटीग्रेट करके वी विल बी ट्राइंग टू कैलकुलेट द टोटल मैग्नेटिक फील्ड. सो दैट वी विल लर्न टुमारो, टुमारो वी विल ऑल्सो लर्न इक्वेशन फॉर द
toroid. So solenoid, toroid, tomorrow we will complete, and if time permits me, then we will try to go with Ampere's circuit and law. So today we shall stop here. Thanks a lot for watching my lecture, and be careful. Every lecture you watch it twice, thrice. If you are having any doubt, any query, you may ask me anytime personally, okay? And I have still found that for sessions which are held for the doubts, many students are not attending the sessions. So I will request all the students, I don't want to take the names. So if out of 50 students, if only 10 students, aaj to 10 bhi nahi the. So aaj matlab jab kabhi hamara discussion hua tha. So if only 10 students are listening that, then I have to also think somewhere. आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है कि कुछ भी जो कुछ प्रॉब्लम है, you have to come and speak. हाँ, इंटरनेट का प्रॉब्लम वाले एक 10-12 बच्चे हो गए, बाकी का क्या है, बाकी लोगों का क्या? आई एम ऑलवेज वेटिंग फॉर यू इफ यू आर हैविंग एनी डाउट. सो डाउट सेशन है अभी, ऑन फ्राइडे ऑल्सो डाउट सेशन इज देयर. सो आई रिक्वेस्ट एवरीबडी टू शो योर प्रेजेंस. अगर आपका डाउट भी नहीं हो तो उधर बैठ के आप दूसरे का डाउट देख सकते हो ना, वो भी एक स्टडी है. So for half an hour, 1 hour, you can sit and see your others' doubt. So that is the thing. So it's okay. It's up to you. I will not be disturbing you. Never I will disturb you. Whatever you want to do, you are free to do that. Only thing is that you have to keep in mind that after say 6-7 months, your exam will be there, and you have to attend that. Both MCQ type and your subject to exam as well as practicals. So I hope you have understood what I mean to say. Be serious, do your study nicely. If you are having any doubt, you may ask me. Thanks a lot.